Hey guys, good morning. What's up? Welcome back to another video, and we are in Alleppey today, and today is 9th of November 2018, and we are going to Backwaters for boat ride. We are taking boat ride for 3 hours. We'll be seeing everything, and of course I'll show you everything. And so enjoy this vlog. Bye. So guys, we are on the boat now, and we are going Shikara boat. We are on Shikara boat, and we are going to be on this boat for 3 hours. In this 3 hours, he is going to show us many points. The weather is cool, not cool, but it's breezy. It's not that hot. यहाँ पे बहुत सारे मूवी का शूटिंग होता है और ये बहुत काफ़ी फेमस जगह है यहाँ पे। यही ताड़ी ताड़ी मम्मी को पूरा पॉट ग्लास नहीं। This is how you should pour. Pour. Sleeping beauties. Hey guys, so we are at Marari beach, and the water is very clear, as you can see, and there they are, Shubh and Asmita. Shubh! Guys, this is the cleanest beach I have ever seen. The water is blue, the sky is also clear. Clear as a little cloudy, but it's, we are not feeling hot, and it's almost 3:45 in the afternoon, and we are not feeling hot at all. This is the best beach I have ever been to. अच्छा है, साफ है बहुत। मज़ा किया हम लोग ने, आप तुम लोग ने वीडियोस में देखा ही होगा। पर हम लोग ने कुछ टॉवल वगैरह लाया नहीं है, और मुझे और भीगना है, पर मैं भीग नहीं सकती।
गाड़ी गंदा होएगा। धरती तू क्यों नहीं भीग रही है? क्योंकि मेरे को भीगना नहीं पसंद। नहाती कैसे रहती? इसके लिए मैं 10 मिनट के लिए ही नहाती। बहुत अच्छा है, वेदर भी बहुत अच्छा है। अच्छा बारिश भी गिरना चाहिए था, पर जब भी गिरना चाहिए तभी गिरता नहीं है बारिश। बारिश गिरेगा तो हम लोग व्लॉग्स कैसे करेंगे? पर किया ना अभी, इतना अभी गिरना चाहिए। बट ये एक्चुअली जो रिव्यूज़ में बताते हैं कि क्लीनेस्ट बीच है, ये है actually सच है। बहुत क्लीन है, मतलब बहुत सॉल्टी है बीच, तो सॉल्टी हो गई तो पर क्लीन है बहुत, कुछ गंदगी नहीं है। आंटी कैसा था बीच? बहुत अच्छा है बीच, पानी का कलर एकदम नीला है और वेव्स बहुत अच्छा से आ रहा था, बहुत एंजॉय किया। वेदर भी बहुत सुंदर है, एकदम ब्लू है बीच, फुल ब्लू पानी है और एकदम क्लीन वाटर। So that's it for today. I hope you enjoyed this video, and if you did, then please give it a big thumbs up and also like, share and subscribe. Bye. And comment also. Bye bye. Bye bye. Where are you going? Where are you going? We are going to Ramada Hotel for buffet dinner. I am very hungry. So guys, this hotel Ramada, it's very nearby to our hotel. So we are walking over there and we'll reach in 2 minutes. क्या आपके पास भूख है? क्या आपके पास भूख है? क्या आपके पास भूख है स्वीटी? आपके पास भूख है? हाँ, आपको चाहिए? आंटी बहुत भूख है। मेरे पास भी आज बहुत भूख है।
क्या क्या दिया ये धरती थोड़े लोगों के लिए भी रहता था रिकॉर्ड में बहुत खाया, बहुत अच्छा था डिनर। मज़ा आ गया, पेट फुल हो गया। आंटी आंटी बहुत बहुत खाए। आंटी बहुत बोली। धरती तेरे को कैसे लगा? नहीं, हाई फील हो रहा है मेरे को, हाई फील हो रहा है, बहुत नींद आ रहा है। अभी हम लोग जाके सोने वाले। गुड नाइट बाबू, गुड नाइट बाबू, गुड नाइट गाइस, सी यू टुमारो।